जब तकदीर ने मेरे नाम के साथ खामोशी का हर्फ जोड़ा, तब शायद इसे मालूम था कि मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत मौसम ज्यादा देर नहीं ठहरेगा। मैंने इस वक्त इस फैसले को समझने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मोहब्बत में इंसान सवाल कम करता है और यकीन ज्यादा रखता है। मगर वक्त ने आहिस्ता आहिस्ता मेरे यकीन की शाखों से हर सब्ज पता जुदा कर दिया। यहाँ तक कि मेरी रूह एक ऐसे दरख्त की मानंद रह गई जिस पर सिर्फ यादों के सूखे साए बाकी थे। हर सुबह जब सूरज अफक से उभरता है, लोग नई उम्मीदों के साथ अपने दिन का आगाज करते हैं। मगर मेरी सुबह हमेशा एक पुराने इंतजार से जन्म लेती है। मैं खिड़की के पास बैठकर दूर तक फैली रोशनी को देखता हूँ, मगर मेरे अंदर की दुनिया तक इसकी कोई करन नहीं पहुँचती। यूं लगता है जैसे मेरे दिल के आसमान पर बादलों ने हमेशा के लिए बसीरा कर लिया हो, और हर रोशनी रास्ता भूल कर वापस लौट जाती हो। कभी कभी मैं पुरानी गलियों में बेमकसद चलने लगता हूँ, वहाँ के दरवाजे बदल चुके हैं, दीवारों के रंग नए हो चुके हैं, दरख्त पहले से ऊंचे हो गए हैं। मगर मेरी यादों ने आज भी पुराने नक्श महफूज रखे हुए हैं। हर मोड़ मुझे एक ऐसी मुस्कुराहट याद दिलाता है जो अब सिर्फ ख्याल में बाकी है, हर साया एक ऐसी गुफ्तगू दोहराता है जिसका आखिरी जमना हमेशा अधूरा रह गया। मैंने कई बार दिल को समझाया कि जिंदगी सिर्फ एक शख्स के गर्द नहीं घूमती, मगर दिल ने हर मर्तबा खामोशी से इनकार कर दिया। इसने कहा कि कुछ लोग जिंदगी का हिस्सा नहीं होते, वो जिंदगी के तारीफ होते हैं। जब वो चले जाते हैं तो सांसें बाकी रहती है, मगर जीने का मतलब कहीं खो जाता है। बारिश की पहली बूंद जब जमीन को छूती है तो मिट्टी की खुशबू पूरे माहौल में फैल जाती है। मैं सोचता हूँ अगर दिल के दुख की भी कोई खुशबू होती तो शायद दुनिया के हर रास्ते पर मेरे इंतजार की महक बखरी होती। शायद हर गुजरने वाला लम्हा जान लेता कि यहाँ एक शख्स ऐसा भी है जिसने अपने ख्वाब किसी के नाम करके खुद को तन्हाई के हवाले कर दिया। मेरे कमरे की एक दीवार पर रोशनी शाम के वक्त अजीब सा नक्श बनाती है। मैं रोज इस नक्श को देखता हूँ, कभी वो किसी मुस्कुराते चेहरे जैसा लगता है, कभी किसी बिछड़ते मुसाफिर जैसा, और कभी ऐसा महसूस होता है जैसे वो तुम्हारा खामोश अक्स हो जो कुछ लम्हों के लिए मेरे करीब आता है और सूरज ढलते ही धुंध में गुम हो जाता है। मैंने अपने आंसुओं को लोगों से छुपाना सीख लिया है, अब अगर दिल टूट भी जाए तो होंठ सिर्फ एक मधुम सी मुस्कुराहट और लेते हैं। दुनिया इसे हौसला समझती है, मगर हकीकत में वो सिर्फ एक परगाह है जिसके पीछे हर रात बेशुमार सवाल जागते रहते हैं। वो सवाल जिनके जवाब शायद वक्त के पास भी नहीं। एक रात मैंने चांद से कहा अगर तुम वाकई हर शहर पर यकसा रोशनी डालते हो तो जरूर कभी इसकी खिड़की पर भी इतरते होगे। अगर ऐसा हो तो ऐसे ये मत बताना कि मैं आज भी इसी जगह खड़ा हूँ।
जहाँ इसने मुझे छोड़ा था, सिर्फ इतना कहना कि एक दुआ अब भी इसके नाम से शुरू होती है और इसी के नाम पर खत्म हो जाती है। मुझे अब रास्तों से कोई शिकायत नहीं रही। मैं जान चुका हूँ कि हर रास्ता मंजिल तक नहीं पहुंचाता। कुछ रास्ते सिर्फ इंसान को इसकी अपनी गहराई से मिलवाते हैं। वो दुख के समंदर में इतना दूर ले जाते हैं कि वापसी का किनारा नजर ही नहीं आता, मगर फिर भी इंसान तैरता रहता है। क्योंकि डूब जाना ऐसे कबूल नहीं होता। रात के आखिरी पहर जब पूरा शहर नींद में डूबा होता है, मेरी तन्हाई जागती है, तो मेरे सामने खामोश बैठ जाती है, जैसे बरसों की साथी हो। हम दोनों के दरमियान कोई गुफ्तगू नहीं होती, मगर फिर भी बहुत कुछ कहा जा चुका होता है। मेरी खामोशी इसकी ज़बान बन जाती है, और इसकी मौजूदगी मेरी थकन का एतराफ। जब तकदीर ने मेरे नाम के साथ खामोशी का हर्फ जोड़ा, तब शायद इसे मालूम था कि मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत मौसम ज्यादा देर नहीं ठहरेगा। मैंने इस वक्त इस फैसले को समझने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मोहब्बत में इंसान सवाल कम करता है और यकीन ज्यादा रखता है। मगर वक्त ने आहिस्ता आहिस्ता मेरे यकीन की शाखों से हर सब्ज पता जुदा कर दिया, यहाँ तक कि मेरी रूह एक ऐसे दरख्त की मानंद रह गई जिस पर सिर्फ यादों के सूखे साए बाकी थे। हर सुबह जब सूरज अफक से उभरता है, लोग नई उम्मीदों के साथ अपने दिन का आगाज करते हैं। मगर मेरी सुबह हमेशा एक पुराने इंतजार से जन्म लेती है। मैं खिड़की के पास बैठकर दूर तक फैली रोशनी को देखता हूँ, मगर मेरे अंदर की दुनिया तक इसकी कोई करन नहीं पहुँचती। यूं लगता है जैसे मेरे दिल के आसमान पर बादलों ने हमेशा के लिए बसीरा कर लिया हो, और हर रोशनी रास्ता भूल कर वापस लौट जाती हो। कभी कभी मैं पुरानी गलियों में बेमकसद चलने लगता हूँ, वहाँ के दरवाजे बदल चुके हैं, दीवारों के रंग नए हो चुके हैं, दरख्त पहले से ऊंचे हो गए हैं, मगर मेरी यादों ने आज भी पुराने नक्श महफूज रखे हुए हैं। हर मोड़ मुझे एक ऐसी मुस्कुराहट याद दिलाता है जो अब सिर्फ ख्याल में बाकी है, हर साया एक ऐसी गुफ्तगू दोहराता है जिसका आखिरी जुमला हमेशा अधूरा रह गया। मैंने कई बार दिल को समझाया कि जिंदगी सिर्फ एक शख्स के गर्द नहीं घूमती, मगर दिल ने हर मर्तबा खामोशी से इनकार कर दिया। इसने कहा कि कुछ लोग जिंदगी का हिस्सा नहीं होते, वो जिंदगी के तारीफ होते हैं। जब वो चले जाते हैं तो सांसें बाकी रहती है, मगर जीने का मतलब कहीं खो जाता है। बारिश की पहली बूंद जब जमीन को छूती है तो मिट्टी की खुशबू पूरे माहौल में फैल जाती है। मैं सोचता हूँ अगर दिल के दुख की भी कोई खुशबू होती तो शायद दुनिया के हर रास्ते पर मेरे इंतजार की महक बखरी होती। शायद हर गुजरने वाला लम्हा जान लेता कि यहाँ एक शख्स ऐसा भी है जिसने अपने ख्वाब किसी के नाम करके खुद को तन्हाई के हवाले कर दिया।
मेरे कमरे की एक दीवार पर रोशनी शाम के वक्त अजीब सा नक्श बनाती है। मैं रोज इस नक्श को देखता हूँ, कभी वो किसी मुस्कुराते चेहरे जैसा लगता है, कभी किसी बिछड़ते मुसाफिर जैसा, और कभी ऐसा महसूस होता है जैसे वो तुम्हारा खामोश अक्स हो जो कुछ लम्हों के लिए मेरे करीब आता है और सूरज ढलते ही धुंध में गुम हो जाता है। मैंने अपने आंसुओं को लोगों से छुपाना सीख लिया है, अब अगर दिल टूट भी जाए तो होंठ सिर्फ एक मधुम सी मुस्कुराहट ओढ़ लेते हैं। दुनिया इसे हौसला समझती है, मगर हकीकत में वो सिर्फ एक पर्दा है जिसके पीछे हर रात बेशुमार सवाल जागते रहते हैं। वो सवाल जिनके जवाब शायद वक्त के पास भी नहीं। एक रात मैंने चांद से कहा, अगर तुम वाकई हर शहर पर यकसां रोशनी डालते हो तो जरूर कभी इसकी खिड़की पर भी इतरते होगे। अगर ऐसा हो तो ऐसे ये मत बताना कि मैं आज भी उसी जगह खड़ा हूँ जहाँ इसने मुझे छोड़ा था। सिर्फ इतना कहना ते एक दुआ अब भी इसके नाम से शुरू होती है और उसी के नाम पर खत्म हो जाती है। मुझे अब रास्तों से कोई शिकायत नहीं रही। मैं जान चुका हूँ कि हर रास्ता मंजिल तक नहीं पहुंचाता, कुछ रास्ते सिर्फ इंसान को इसकी अपनी गहराई से मिलवाते हैं। वो दुख के समंदर में इतना दूर ले जाते हैं कि वापसी का किनारा नजर ही नहीं आता, मगर फिर भी इंसान तैरता रहता है। क्योंकि डूब जाना ऐसे कबूल नहीं होता। रात के आखिरी पहर जब पूरा शहर नींद में डूबा होता है, मेरी तन्हाई जागती है, तो मेरे सामने खामोश बैठ जाती है जैसे बरसों की साथी हो। हम दोनों के दरमियान कोई गुफ्तगू नहीं होती मगर फिर भी बहुत कुछ कहा जा चुका होता है। मेरी खामोशी इसकी ज़बान बन जाती है और इसकी मौजूदगी मेरी थकन का एतराफ। जब तकदीर ने मेरे नाम के साथ खामोशी का हर्फ जोड़ा, तब शायद इसे मालूम था कि मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत मौसम ज्यादा देर नहीं ठहरेगा। मैंने इस वक्त इस फैसले को समझने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मोहब्बत में इंसान